देखिए, आज मैं आपको शंखपुष्पी का पौधा जो हमारे यहाँ पे जंगल में, मझोली के जंगल में पाया जाता है, देखिए बहुतायत में ये फूल जो सफ़ेद-सफ़ेद दिख रहा है, ये पूरे शंखपुष्पी है और ये फूलों से ही पहचान में आती है, ऐसा इसका पौधा होता है। ये घुंघराले रहते हैं, इस प्रकार से इसकी लट रहती है। देखिए, इसका फूल देख सकते हैं आप, ऐसे रहते हैं। पत्ते की पहचान इस प्रकार से है ये देखिए, ये शंखपुष्पी है। आयुर्वेद में इसे मेद औषधियों में रखा जाता है। देखिए, ये है, ये देखिए कितना सुंदर है ये देखिए, ऐसा बहुत सुंदर है ये।